दोस्तों आज हम बात करेंगे मैकबेरी एलएस जूनियर सिरप के बारे में। इस सिरप को छोटे बच्चों में बलगम वाली खांसी, सीने में जकड़न और सांस की परेशानी होने पर दिया जाता है। इसमें होता है लिवोसल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सोल और गुआफेनेसिन। एम्ब्रोक्सोल जो सांस की नली को खोलता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। एम्ब्रोक्सोल ये बलगम को पतला करके उसे बाहर निकालने में मदद करता है। गुआफेनेसिन ये बलगम को ढीला करके खांसी के जरिए उसे बाहर निकालने में आसानी देती है। इस्तेमाल से पहले आप डॉक्टर की राय जरूर लें। तो ये था दोस्तों मैकबेरी एलएस जूनियर के बारे में एक छोटी सी जानकारी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।